जून का महीना आ चुका है और आप देख सकते हैं वादत कॉलोनी बरूरी रोड के पास बेहतरीन किस्म का ब्लैक टॉप डाला गया है और आपके सामने ये ब्लैक टॉप नज़र आ रहा है। कम से कम 1.5-2 फुट का ये ब्लैक टॉप है जो डाला गया है और इस ब्लैक टॉप की वजह से ट्रैफिक की रवानी आप देख सकते हैं किस हद तक मुतासर हुई है। शर्म इनको मगर नहीं आती।